नहीं आता। हाँ हाई सौ भी, हाई सौ भी पूरा चलेगा। अकाउंट में कितने थे होंगे? एसबीआई में तो जितने थे उतने पूरे वो तो लिमिट कितना था होता क्या बताओ, ऑलरेडी यूज कर लिया हो ना। हाँ एक्स्ट्रा लिमिट तो कुछ 9,000 10,000 की कुछ थी, हाँ हाँ। वो पूरा पूरी गई। जो गजब हो गया ये तो। वो भी किधर पेमेंट हुआ बोल के उसमें दिखा था ना आपने को। हाँ